रही सही बोला। ये वहाँ से आ रही है। गधा है। जो यहाँ से आवाज आ रही है वो वहाँ लग रही है। ये भी सीन हो रहा है सिंह वहाँ से पता है। अभी शायद ये रोड से आ रही है। ये देख लेंगे। ये मुझे लग रहा है जगह हम लोग सही जगह पे नहीं है, मैं आपको एक बात लेकिन बताऊं? पत्थर आ रही है यार, पत्थर आ सर रहे वहाँ हैं। भी तो आए ना सर आप। समझ में नहीं आ रहा, ये कुछ चीज यहाँ पर आती है, यहाँ से वहां जाती है, वहां से यहाँ पर आती है। ये रहा, करीब आ गया। ये बिल्कुल करीब है। हाँ, कौन है? अगर आप यहाँ पर हो, अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाओ। दोबारा कर सकते हो? अब देखो वहां पर, मिनट में वहां पर, अब मिनट में वहां पर देखा? नहीं, एक ही है। मिनट में ये वहां पर गई है, मिनट में यहाँ पर आई है आवाज।